हे एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल एंड माय नेम इज़ पूजा। सो आप सोच रहे हो कि आज मैं क्या दिखाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी बहुत ज़्यादा सीवियर ड्राई कफ से परेशान हैं, दिन रात खांसी आती रहती है, तो प्लीज़ ट्राई दिस रेमेडी वंस। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको लेना है बॉइलिंग वाटर, जो कि चाय जैसा, जो हॉट चाय हम छानते हैं ना, बस उसी उतना ही टेम्परेचर का बॉइलिंग वाटर हमें चाहिए। और बस उसे हमें कप में ट्रांसफ़र करना है, और जैसे चाय को फूँक फूँक के सिप सिप करके पीते हैं, बस हमें उसी तरीके से इसको कंज्यूम करना है। और जब पीते पीते हमें एक बर्प आ जाए, डकार आ जाए, बस वहीं तक हमें पीना है। आप देखोगे कि आपको कितना इंस्टेंट अमेजिंग आराम मिलता है इससे। ये मेरी ट्राइड एंड टेस्टेड रेमेडी है, तो प्लीज़ ट्राई करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।